ఉపాధ్యాయ మిత్రులందరికీ నమస్కారం, గ్రీటింగ్స్ టు ఆల్ ఆఫ్ యూ. యాజ్ ఆఫ్ నౌ వీ హ్యావ్ ఎక్సలెంట్ అండ్ వండర్ఫుల్ న్యూ టెక్స్ట్ బుక్స్. ఆల్ దీస్ టెక్స్ట్ బుక్స్ ఆర్ ప్రిపేర్డ్ అకార్డింగ్ టు ది ఏపీఎస్సీఎఫ్ 2011 ఫర్ ది క్లాసెస్ ఫ్రమ్ ఫస్ట్ క్లాస్ టు నైన్త్. ఇన్ దిస్ రిగార్డ్ ఐ రిక్వెస్ట్ ఆల్ ఆఫ్ యూ టు పే యువర్ కంప్లీట్ అటెన్షన్ టు వార్డ్స్ ది వీడియో ప్రోగ్రామ్స్ ప్రొడ్యూస్డ్ బై స్టేట్ ఇన్స్టిట్యూట్ ఆఫ్ ఎడ్యుకేషన్ టెక్నాలజీ హైదరాబాద్. Try to understand the philosophy of all the new textbooks, methods, techniques of teaching and classroom activities, etc. I also request you to follow and implement them in classroom teaching. Strive very hard to achieve all-round development of all your students in your classroom. Thank you and I wish you all the best. అస్సలాము అలైకుం బచ్చో. వాలైకుం అస్సలాం వరహమతుల్లాహి వబరకాతుహు. బర్కాతు. ఆజ్ హమ్ ఎక్ షేర్ తఖ్తే సియా పర్ మే లిఖ్ రహా హూం, ఉస్కో గౌర్ సే దేఖియే, ఉస్కే బాద్ హమ్ వజాహత్ కరేంగే కి ఆజ్ హమ్కో కౌన్ సా సబక్ పఢ్నా హై. اب آپ کے سامنے میں ایک شعر لکھا ہوں. اس شعر کے تعلق سے کچھ چیزیں آپ کو پوچھتا ہوں. نجمہ, اس لفظ کے معنی آپ جانتے ہیں؟ بولیے اس کے معنی. باغیچہ اطفال سے مراد بچوں کا کھلونا ہے. شاباش بیٹا, خوشی اس بات کی ہے کہ ایک بڑا ورڈ ہے اس کا انہوں نے معنی بتایا. دوسرا یہ بولیے آپ جبین, شب اور روز کے معنی کیا ہے؟ رات اور دن. شاباش. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ دنیا کو شاعر نے کس سے تشبیہ دی ہے؟ آپ بولو. دنیا کو شاعر نے بچوں کا کھلونے سے تشبیہ دی ہے. جی بیٹھیے. اس میں شاعر یہ کہہ رہا ہے کہ دنیا میرے سامنے بچوں کا کھلونا ہے اور یہ تماشے ہم روز بروز دیکھتے رہتے ہیں. شب و روز کا مطلب کیا ہے؟ رات دن. تو عام طور پر آپ تماشے کہاں دیکھتے ہیں بچوں؟ سڑک. آپ بولو یہ کہکشاں. عام طور پر ہم تماشے سڑک پر دیکھتے ہیں. سڑک پر دیکھتے ہیں. شاباش بیٹی. کیا آپ نے آج تک کوئی تماشا دیکھا ہے؟ جی میں نے آج بہت سارے تماشے دیکھے ہیں. جیسے کہ میں ایک تماشا کہہ بھی سکتی ہوں. کیسا تماشا دیکھا؟ بولیے. ایک دن کا واقعہ ہے, جب میں اس گھر سے جب اسکول جا رہی تھی تو میں نے دیکھا, روزانہ کی طرح میں اسکول جاتی ہوں پر ایک اس دن الگ ہی طرح کا تھا کیونکہ اس دن ایک بہت سارے کتے تھے. میں نے اسے دیکھ کر ڈر گئی پر مجھے کچھ نہیں ہوا. ہم ڈر کے اسے آگے چلے گئے. پھر میں نے دیکھا تھوڑے سے عورتیں جو اپنے پانی کے لیے لڑ رہے تھے کیونکہ ہمیں پانی چاہیے, تھوڑا سا ہمیں پانی چاہیے, لیکن وہاں پہ پانی کی سہولت نہیں تھی. پھر میں نے دیکھا کہ ایک آدمی جو بہت تیزی سے گاڑی چلا رہا ہے, اس کے سامنے بہت سارے لوگ آ رہے ہیں پر اسے کچھ احساس نہیں ہو رہا ہے اور وہ تیزی سے چلاتے جا رہا ہے. یا آپ بول سکتے ہیں کہ کیا یہ جو آپ بیٹھیے, آپ بول سکتے ہیں کہ جو آدمی گاڑی چلا رہا تھا بچوں کو بغیر دیکھے, کیا ان کا طریقہ کار صحیح تھا؟ سمرین بولو. نہیں. ان کو کیا کرنا چاہیے؟ ان کو آہستہ سے گاڑی چلانا چاہیے اور دیکھ سمجھ کر چلانا چاہیے. ٹھیک ہے بیٹھیے.
आप बोल सकते हैं कि अभी इन्होंने और एक बात कही इस वाक्य में कि औरतें पानी के लिए लड़ रहे थे, तो क्या पानी के लिए उन लोगों का लड़ना ये अच्छा था? नाहिदा बोलिए जी नहीं। क्या तरीका बताएंगे आप उनको? उन्हें लाइन में ठहर कर पानी लेना चाहिए था, और लाइन में ठहर कर पानी लेना चाहिए ताकि हर एक को पानी मिल सके, लड़ने से कोई फायदा हासिल नहीं होता। ये बात तो हमको समझ में आ गई। तो शायर इसमें यही चीज बता रहा है कि दुनिया हमारे सामने बच्चों का खिलौना है, और ये ऐसे तमाशे हमको रोजाना देखने में मिलते हैं। कहाँ मिलते हैं? सड़क पर मिलते हैं। तो आज हमारे सबक का उन्वान है मैंने क्या लिखा, आप बोलिए। दो फरलांग लंबी सड़क। दो फरलांग लंबी सड़क, या बैठिया फरलांग बोलते हैं किलोमीटर को। तो यहाँ मुसन्निफ ये बताना चाह रहा है कि जो लिखने वाला है, इसका राइटर है, मुसन्निफ है, वो ये बताना चाह रहा है कि मैं जो रोजाना 2 किलोमीटर चलकर घर से कॉलेज तक जाता हूँ, तो रोजाना कैसे तमाशे देखने को मिलते हैं। जैसे आपने अभी बताया इरफाना कि मैं ऐसे तमाशे देखी, आप भी कोई तमाशा देखे हैं आज तक? बोलिए कोई तमाशे के बारे में। मैंने तमाशा देखा है कि सड़क पर लोग बेतहाशा ऑटो और गाड़ियां वगैरह चला रहे हैं, उसमें से एक ऑटो वाला बगैर देखे के कान में ईयरफोन लगा लेके ऑटो चला रहा था, और सामने बकरी आ गई जिससे वो बकरी वहीं पर दम तोड़ दी, और कोई उसकी तरफ मुतवज्जे नहीं हो रहा था। बैठिए, आपने एक बात ये भी बताया इसके दरमियान कि वो ईयरफोन लगा कर गाड़ी चला रहा था। क्या आपको मालूम है कि कानून में ये चीज जुर्म है, नहीं चलाना चाहिए? तो ऐसे अगर आपके घर के अफराद ऐसे काम करते हैं तो इसके लिए आप क्या करेंगे उनको? बोलो आप, क्या बोल के समझाएंगे? ड्राइविंग करते वक्त फोन लगाना सही नहीं है, उससे अक्सर हादसे होते हैं। तो इसी तरह से मुसन्निफ साहब ने, आप बैठिए, मुसन्निफ साहब ने इसमें यही चीज़ बताने की कोशिश की है कि मैं जो 2 फरलांग लंबी सड़क घर से लेकर कॉलेज तक जाता हूँ, तो इसमें हमको कैसे कैसे तमाशे देखने को मिलते हैं। मिसाल के तौर पर आप स्कूल में अभी कौन सी क्लास में हैं? नाइन्थ में है। तो आप कितने साल से स्कूल आ रहे हैं? 8 साल से मुसलसल आ रहे हैं। तो ये मुसन्निफ भी वहाँ 9 साल से आ रहा, क्योंकि घर से जो सड़क कॉलेज को या स्कूल को जाती है, स्कूल को जो जाती है, वो 10 साल का स्कूल, आप 10 साल की तालीम पढ़ते हैं ना 10 तक, तो उसी तरीके से मुसन्निफ भी 9 साल तक मुसलसल जा रहा। तो 9 साल में उन्होंने कितने वाक़े नहीं देखे होंगे, वो तमाम वाक़ात को इस सबक में पेश कर रहा है। इसके लिखने वाले कौन हैं अभी मैं आपको बताता हूँ। अभी जिस सड़क के बारे में, 2 फरलांग लंबी सड़क, ये एक मुख्तसर सा अफसाना है। इसके लिखने वाले क्रिश्चन चंदर हैं, जो उर्दू के एक बहुत ही मशहूर अफसाना निगार हैं। अफसाना के बारे में आप जानते हैं? नहीं जानते हैं? तो अफसाना एक ऐसी छोटी कहानी होती है जो एक ही नशिस्त में पढ़ी जाती है। एक ही नशिस्त का मतलब, जब हम पढ़ना शुरू किए तो ख़त्म होने तक आदमी उठता नहीं है। यह तकरीबन एक घंटे की कहानी होती है। इसमें एक ही वाक़े को बयान किया जाता है। तो मुख्तसर अफसाने की खसूसियत ये है कि उसको एक ही नशिस्त में पढ़ी जाए और कहानी टाइप में लिखी जाए, और इसमें ऐसी कहानी हो जो हकीकत पर मबनी हो, कोई ख्याली कहानी नहीं होता है। तो इस कहानी के लिखने वाले कौन हैं? क्रिश्चन चंदर। इनकी तालीम एमए तक इन्होंने तालीम हासिल की, फिर उसके बाद एलएलबी किए। इन्होंने तरक्की पसंद मुसन्निफीन के सदर की हैसियत से बहुत सारे काम किए। तरक्की पसंद मुसन्निफीन एक नया लफ्ज़ है, आप लोगों के लिए जानना ज़रूरी है कि ऐसे लोग, आज़ादी हिंदुस्तान जब अंग्रेज़ों का ग़ुलाम था, सन 1920 के बाद एक तरक्की पसंद और जिद्दत पसंदी का आगाज़ हुआ। यानी हम जो पुराने क़दामत पसंदी पे थे, उस क़दामत पसंदी से हमको दूर होना था। तो मुसन्निफीन ने सबसे पहले, क्योंकि उस ज़माने में, आज जैसे आप देखते हैं कोई चीज़ है फ़ौरन टीवी पे देख लेते हैं, रिले हो जाता है, तो उस ज़माने में टीवी का इतना रिवाज भी नहीं था और हर एक के पास था भी नहीं। तो उस ज़माने में जिसको भी अपनी दिली ख्याल पेश करना होता था तो वो लिख कर पेश करते थे। तो ये मुसन्निफीन क्या करते थे, अपने मजामीन हिंदुस्तान की कौम के लिए, अपनी कौम के फ़ायदे के लिए, और उसमें क्या तब्दीलियाँ आनी चाहिए
उन तमाम तब्दीलियों के खातिर उन लोग एक मुसन्निफिन की एक जमात बना लिए थे, वो लोग मुसलसल रिसालों में, पेपरों में, अखबारात में लिखते थे। इसके बाद इसको तमाम लोग गौर से पढ़ते थे और उस पर अमल करने की कोशिश करते थे, क्योंकि उन लोगों का मद्देनज़र ये था कि हिंदुस्तान तरक्की करे और हमारे अंदर जो पुरानी रस्म रिवाज पाए जाते हैं क़दामत पसंदी की, वो तमाम के तमाम क्या हो जाए, ख़त्म हो जाए। उसकी वजह यह है कि जैसे हमारे पास सती का रस्म था, ये तो आप जानते हैं, औरतों को आम तौर पे तालीम नहीं दी जाती थी, ये भी जानते हैं। तो इन मुसन्निफिन ने लोगों के अंदर एक हलावत बख्शी और उनके जहन को उभारा कि ऐसा नहीं है, तालीम हर एक के लिए ज़रूरी है। इंसान को जब इस दुनिया में जीना है तो उसके लिए तालीम ज़रूरी है। और अगर हम ये बोलते हैं तो इस्लाम में भी इसको मना नहीं किया गया। आप लोग ये जानते होंगे कि एक बचपने में एक छोटी सी हदीस पढ़े होंगे, कौन सा, क्या कोई बोल सकते हैं, तलबुल इल्मी, आप बोलो, शाबाश बेटी, यानी हर आदमी पर इल्म का हासिल करना फ़र्ज है, चाहे वो मर्द हो कि औरत, बच्चा हो कि बूढ़ा। इल्म हासिल करने के लिए कोई वक्त नहीं है, कोई टाइम नहीं है, बल्कि आप किसी भी उम्र में कोई चीज़ सीख सकते हैं। तो इस्लाम में भी इसकी ताकीद की गई है, इसी तरह हिंदुस्तान में जो मुसन्निफिन थे, गुरु होते थे, ये तमाम चीज़ें, हिंदुओं की भी तालीम उनकी मंदिरों में होती थी, मुसलमानों की भी तालीम उनके मसाजिद में होती थी। उस ज़माने में मदरसों की तादाद कम थी, तो इन लोगों ने ऐसी तरक्की के काम किए कि आहिस्ता आहिस्ता तमाम लोगों में उनकी सोच फैलते चले गए और लोगों ने तालीम के ऊपर रग़बत हासिल की। अब ये अलग बात है, इसी वास्ते इनको एक मशहूर अफसाना निगार हम कहते हैं। कौन है बहुत मशहूर अफसाना निगार हैं, उनके मशहूर अफसाने ये हैं, तिलसिम ख्याल, घूंघट में गोरी चली के, उसके बाद हवाई के लिए टूटे हुए तारे, ये इनके मशहूर अफसाने हैं। आपको उसमें से एक अफसाना, दो फरलांग लंबी सड़क, यहाँ पढ़ाया जा रहा है, ठीक है। ऐसे आप बाद में इन चीज़ों पर भी ध्यान देना चाहिए। तो हम उर्दू के अफसाने निगार सिर्फ एक क्रिश्चन तंदर ही नहीं, इससे पहले आप देखे होंगे, पढ़े होंगे प्रेमचंद की भी एक है, नहीं है, तो ये लोग भी इसी तरह के अफसाना निगार हैं। तो इन अफसाना निगारों ने अपने अफसानों के ज़रिए अपनी कौम को हिदायत और सही रास्ता बताने की कोशिश की है, ठीक है। तो आज हम बच्चों यहाँ हम ख़त्म करते हैं, और साथ में आपको ये चीज़ बताते चलें कि कल आप तमाम आपकी किताब निकालिए, सफ़ा नंबर 47 निकालिए, 47 निकाले हैं, पेज पलटाइए आप, ये पूरा अफसाना है, कल हम इंशाल्लाह इसको पढ़ेंगे। आज आप लोगों का होमवर्क ये रहेगा कि इस तस्वीर में आपको क्या क्या नज़र आ रहा है, आप उस तस्वीर को गौर से पढ़ना और तवज्जो देना और ध्यान देना। उसकी वजह यह है कि ये तस्वीर आपको बेकार नहीं दी गई है, बल्कि सड़क के वो तमाम हालात जो आम तौर पर आपकी किताब में बयान किए गए हैं, वो तमाम इसमें मौजूद हैं। आप पहले इसके कॉन्सेप्ट को समझिए, तस्वीर को, फिर हम कल इंशाल्लाह ये सबक करेंगे। तो आज का आपका होमवर्क क्या रहेगा, बोलिए, तस्वीर देख कर तस्वीर देखकर उसके बारे में आप अपने अल्फाज में लिखिए। कॉपी निकालिए आप, होमवर्क तस्वीर देखकर इसके बारे में अपने अल्फाज में लिखिए। ये जहन में रहे कि तस्वीर को देखते जाइए, एक एक जुमला लिखते जाइए, और आपकी समझ में जो आए वही आपको लिखना है, किसी से पूछना नहीं है, किसी से मशवरा नहीं करना है। आप लोग अपना होमवर्क तो लिख लिए, ठीक है, फिर इंशाल्लाह कल आएंगे। खुदा हाफिज़ बच्चों।
अस्सलाम वालेकुम बच्चों। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आप तमाम खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। ठीक है बैठिए। शुक्रिया। कल हम दो फरलांग लंबी सड़क के ताल्लुक से पढ़ के गए थे कि इसके लिखने वाले कौन हैं और ये कौन सा सिंफ है। आज हम उस सबक को पढ़ेंगे। पहले ये बताइए कि आपको कल एक होमवर्क दिया गया था, उस होमवर्क को आपने करके लाया है? उठिए पढ़ के सुनाइए। क्या होमवर्क दिए थे आपका सवाल? दो फरलांग लंबी सड़क में जो तस्वीर दी गई है उसको अपने अल्फाज में लिखिए। शाबाश, चलिए लिखिए। तस्वीर में बास चीजें खौफनाक है, बास चीजें मजेदार है। कारें बेतहाशा जा रही है, सब अपने अपने कामों में मगन है। जैसे सड़क के आजू बाजू अतराफ व अकनाफ शीशम के सूखे सूखे दरख्त है और एक कुत्ता जख्मी हालत में सड़क पर है। कोई उसकी तरफ मुतवज्जे नहीं हो रहा है। बच्चे अपने स्कूलों से रवाना होकर घर जा रहे हैं। मजदूर आपस में बहस व मुबाहसा कर रहे हैं और चार लड़कियां अपने कंधों पर बस्ते लगाए हुए जा रही है। चलिए बहुत अच्छा लिखे आप, बैठिए। कहकशां, आप कल का होमवर्क क्या लिख कर लाया उसको पढ़कर सुनाइए। दो फरलांग लंबी सड़क में जो तस्वीर दी गई है इनमें कुछ ऐसा मंजर दिखाई देता है। सड़क पर कई किस्म की गाड़ियां चल रही है। एक कार के पहियों तले कुत्ता आ गया है, लेकिन इसकी दर्दनाक आवाजें किसी को अपनी तरफ मुतवज्जे नहीं कर पाती है। सड़क के अतराफ आलिशान बंगले हैं, हरे भरे खूबसूरत दरख्त है, तो दूसरी तरफ सड़क के एक किनारे एक बूढ़ी औरत सर पर टोकरी का बोझ लिए एक लड़की के साथ सड़क पर से गुजर रही है। थोड़े से फासले पर चंद लड़कियां कुछ बातें करते हुए गुजर रही है। आप लोग मुत्तफिक हैं कि ये जो कुछ लिख रहे हैं सही है? यस सर। ठीक है, आप बैठिए। मुबीन, आप क्या लिख कर लाए उसको पढ़कर सुनाइए। दो फरलांग लंबी सड़क में जो तस्वीर दी गई है उसके बारे में। ये तस्वीर दो फलांग लंबी सड़क की है, जिसमें सड़क के दोनों किनारों के अतराफ शीशम के सूखे सूखे उदास से दरख्त खड़े है। दरख्तों के बाजू में शानदार इमारतें खड़ी है और बीच सड़क पर गाड़ियां तेज रफ्तार से चल रही है, जिसमें लोग सफर कर रहे हैं। तेज रफ्तार की वजह से गाड़ी के नीचे एक कुत्ता आ गया, जिससे वो हलाक हो गया, और एक बूढ़ी औरत सर पे टोकरी उठाए हुए जा रही है और साथ में एक छोटी लड़की का हाथ पकड़े हुए जा रही है, और सड़क के दूसरे किनारे से कुछ लोग तेज गुजर रहे हैं और दो मजदूर मैले लिबास में बातचीत कर रहे हैं। ठीक है, शाबाश, बैठिए। तो हमको ये बात समझ में आ गया कि तस्वीर के ताल्लुक से आपको बहुत कुछ चीज़ समझ में आ चुकी है। अब उसी को अफसाना निगार ने किस अंदाज में बयान किया है, आप लोग अपनी किताबें निकालिए और हम उसको पढ़ेंगे। आप लोग अपनी किताबें निकालिए। निकाल लिए? ये नाहिद, आप फर्स्ट पैराग्राफ पढ़िए इसका, इस किताब का शुरू से। कचहरियों से लेकर कॉलेज तक बस यही दो फरलांग लंबी सड़क होगी। हर रोज मुझे इस पर से गुजरना होता है, कभी पैदल कभी साइकिल पर। सड़क के दो रवैये शीशम के सूखे सूखे उदास से दरख्त खड़े हैं। इनमें ना हुस्न है ना छांव, सख्त खुदे तने और टहनियों पर गीदों के झुंड। बैठिए आप, पढ़ो नजमा। गिद्धों के झुंड, सड़क साफ सीधी और सख्त है। मुतवाती 9 साल से मैं इस पर चल रहा हूँ, ना इसमें कभी कोई गढ़ा देखा है ना शिगाफ। सख्त पत्थरों को कूट कूट कर ये सड़क तैयार की गई है और अब इस पर कोलतार भी बिछी है, जिसकी अजीब सी वो गर्मियों में तबीयत को परेशान कर देती है। सड़कें तो मैंने बहुत देखी भाली है, लेकिन जितनी अच्छी तरह मैं इस सड़क को जानता हूँ, किसी अपने गहरे दोस्त को भी इतनी अच्छी तरह नहीं जानता। मुतवातिन नौ साल से इसे जानता हूँ और हर सुबह अपने घर से जो कचहरियों से करीब ही है उठकर दफ्तर जाता हूँ, जो लॉक कॉलेज के पास वाक़ है। बस यही दो फरलांग की सड़क हर सुबह और शाम कचहरियों से लेकर कॉलेज के आखिरी दरवाजे तक कभी साइकिल पर कभी पैदल। इसका रंग कभी अपना ही बदलता, इसके है
में तब्दीली नहीं आती। बैठिए आप, उसके बाद से आप पढ़ो। आगे बेगम, इसकी सूरत में रूखापन बस सतुर मौजूद है, जैसे कह रही हो मुझे किसी की क्या परवाह। और यह भी सच, इसे किसी की परवाह क्यों हो। सैकड़ों हजारों इंसान, घोड़े, गाड़ियाँ, मोटरवे इस पर से हर रोज गुजर जाती है। बैठिए, उसके बाद से कहकशां आप पढ़िए। और पीछे कोई निशान बाकी नहीं रहता, इसकी हल्की नीली और सानोली सतह इस तरह सख्त और सुंगलाख है जैसे पहले रोज थी जब एक यूरोपियन ठेकेदार ने इसे बनाया था। बैठिए, उसके बाद इरफान आप पढ़िए। ये क्या सोचती है, या शायद सोचती ही नहीं, मेरे सामने इन 9 सालों में इसने क्या क्या वाकयात हाथ से देखे हैं। हर रोज हर लम्हा क्या नए तमाशे देखती है, लेकिन किसी ने इसे मुस्कुराते नहीं देखा, न रोते। हाय बाबू, समरीन आप पढ़िए इसके बाद। हाय बाबू, अंधे मोहताज गरीब फकीर पर तर्स खाओ। अरे बाबा, अरे बाबू, खुदा के लिए एक पैसा देते जाओ। अरे बाबा, अरे कोई भगवान का प्यारा नहीं। साहब जी, मेरे नन्हे बच्चे बिलक रहे हैं, अरे कोई तो तरस खाए इन यतीमों पर। बीसों गदा कर इसी सड़क के किनारे बैठे रहते हैं, कोई अंधा है तो कोई लूंजा, किसी की टांग पर एक खतरनाक जख्म है तो कोई गरीब औरत, दो तीन छोटे छोटे बच्चे गोदी में लिए हजरत भरी निगाहों से राहगीरों की तरफ देखती है। कोई पैसा देते है, कोई त्योरी चढ़ाए गुजर जाता है। आज जो हम सबक पढ़े हैं, आइए आप लोग रीडिंग कर लिए, बुलंद खानी कर लिए हैं, अब मैं आपको पढ़ता हूं और ग़ौर से सुनिए। आप लोगों ने अपने बुलंद खानी के दरमियान चंद गलतियां की हैं, उसकी खासकर ग़ौर से सुनिए और उसकी इसलाह कर लीजिए। कचहरियों से लेकर कॉलेज तक बस यही कोई 2 फरलांग लंबी सड़क होगी, हर रोज़ मुझे इस सड़क पर से गुज़रना होता है, कभी पैदल कभी साइकिल पर। सड़क के दो रवैया शीशम के सूखे सूखे उदास से दरख्त खड़े हैं, इनमें न हुस्न है न छाँव, सख्त खुरदुरे तने और टहनियों पर गिधों के झुंड। सड़क साफ सीधी और सख्त है, मुतवातिर 9 साल से मैं उस पर चल रहा हूँ, न इसमें कभी कोई गढ़ा देखा न शिगाफ। सख्त पत्थरों को कूट कूट कर यह सड़क तैयार की गई है और अब इस पर तार कोल भी बिछी हुई है, जिसकी अजीब सी बू गर्मियों में तबीयत को परेशान कर देती है। सड़कें तो मैंने बहुत देखी भाली है, लेकिन जितनी अच्छी तरह से इस सड़क को जानता हूँ, किसी अपने गहरे दोस्त को भी इतनी अच्छी तरह नहीं जानता। मुतवातिर 9 साल से इसे जानता हूँ और हर सुबह अपने घर से जो कचहरियों के करीब ही है उठकर दफ्तर जाता हूँ, जो लॉ कॉलेज के पास वाक़ है। बस यही 2 फरलांग की लंबी सड़क हर सुबह और हर शाम कचहरियों से लेकर ला कॉलेज के आखिरी दरवाजे तक, कभी साइकिल पर कभी पैदल। इसका रंग कभी नहीं बदलता, उसकी हैयत में कोई तब्दीली नहीं आती, इसकी सूरत में रूखापन बदस्तूर मौजूद है, जैसे कह रही है हो मुझे किसी की क्या परवाह। और यह सच भी है, इसे किसी की परवाह क्यों हो। सैकड़ों हजारों इंसान, घोड़े, गाड़ियां, मोटरें उस पर से हर रोज़ गुजर जाती है और पीछे कोई निशान बाकी नहीं रहता। उसकी हल्की नीली और सानोली सतह इस तरह सख्त और संगलाख है जैसे पहले रोज थी, जिसे एक यूरिशियन ठेकेदार ने इसे बनाया था। यह क्या सोचती है, या शायद सोचती ही नहीं, मेरे सामने इन 9 सालों में इसने क्या क्या वाकयात हादसे देखे हैं। हर रोज़ हर लम्हा क्या नए तमाशे नहीं देखती, लेकिन किसी ने इसे कभी मुस्कुराते नहीं देखा और नहीं रोते हुए। हाय बाबू, अंधे मोहताज गरीब फकीर पर तरस खाओ। अरे बाबा, ऐ बाबू, खुदा के लिए एक पैसा देते जाओ। अरे बाबा, अरे कोई भगवान का प्यारा नहीं। साहब जी, मेरे नन्हे बच्चे बिलक रहे हैं, अरे कोई तो तरस खाए इन यतीमों पर। बीसों गदागर इसी सड़क के किनारे बैठे रहते हैं, कोई अंधा है तो कोई लुंजा, किसी की टांग पर एक ख़तरनाक ज़ख्म है तो कोई गरीब औरत, दो तीन छोटे छोटे बच्चे गोद में लिए हसरत भरी निगाहों से राहगीरों की तरफ देखती है, कोई पैसे दे देता है, कोई त्योरी चढ़ाए गुजर जाता है। ये हमारी इस सबक में कृष्ण चंद्र ये बताना चाहते हैं कि वो अपने घर से लेकर ला कॉलेज, जहाँ वो पढ़ने के लिए जाते थे, उस पर मुसलसल 9
साल से गुजर रहे हैं, तो 9 सालों के दरमियान उस सड़क में क्या तब्दीलियाँ आई और क्या तमाशे ने उन्होंने नहीं देखे होंगे। वो ये बताना चाहते हैं कि मैं इस सड़क को इतनी अच्छी तरह से जानता हूँ कि किसी अपने गहरे दोस्त को भी नहीं जानता। उसकी वजह यह है कि दोस्त इंसान को रोज़ाना नहीं मिलता, अगर मिलता भी है तो कुछ ही बात होती है, क्योंकि सड़क गुजरने की जगह है। इंसान को चाहिए कि सड़क को बिल्कुल देख कर जाए। अगर एक आदमी जाते जाते किसी एक जगह पर एक दिन ठोकर खाता है तो उसको दूसरे दिन उस जगह का पता होना चाहिए, ताकि फिर दूसरे दिन उस पर ठोकर न खाए। ठीक है, तो इसी तरह ये कहना चाहते हैं कि मैं उस सड़क पर इतनी अच्छी तरह उस सड़क को जानता हूँ जो कोई अपने दोस्त को भी नहीं पहचानता। इस दरमियान इन्होंने क्या क्या वाक़यात देखे हैं, उन वाक़यात को इन्होंने अपने सबक में लिखा है। इसमें एक बात ये लिखते हैं वो कि ये पहले सड़क मिट्टी की थी, बाद में उसको कोलतार से बनाया गया, यानी डामर की रोड जिसको हम कहते हैं। तो अब उसके ऊपर निशान तो बाकी नहीं रहेंगे, क्योंकि उन्होंने आगे चलकर ये बताया कि इसमें हजारों घोड़े गाड़ियाँ जा रहे हैं, साइकिल पे आदमी जा रहे हैं, कोई पैदल जाता। तो अगर मिट्टी की सड़क हो या रेती की सड़क हो तो उसमें निशानात बाकी रह जाते हैं, लेकिन जब डामर से बना दिया जाए, कोल तार से बना दिया जाए, तो उसके ऊपर कोई निशानात बाकी नहीं रहते हैं। और फिर ये बताना चाह रहे हैं कि सड़क कभी अपने तौर पर यह सोचा ही नहीं कि आखिर मिर्च पे से क्या गुजर रहा है, गाड़ी गुजर रही या आदमी जा रहा है या कौन, क्योंकि सड़क को का काम वो नहीं है कि कौन जा रहा है, और न सड़क का ये काम है कि हमारे अड़ोस और पड़ोस में क्या है, क्योंकि वो एक बेहिस है, बेहिस गैर जानदार चीज़ है। गैर जानदार चीज़ इन चीज़ों का शऊर नहीं रखता है, लेकिन अहले नज़र जो आदमी उसके ऊपर से गुजरते हैं उन्हें कई तमाशे नज़र आते हैं और कई चीज़ें नज़र आते हैं। मिसाल के तौर पर इन्होंने ये बताया कि एक औरत है जा रही है, अरे बाबा दे दो, कौन देख रहे हैं, मुसन्निफ़ गुजरते हुए। तो कोई आदमी अगर अच्छा रहा या उसके जेब में पैसे रहे तो वो बेचारा दान करते हुए चले गुजर जाता है, और अगर किसी के पास कुछ भी नहीं रहा तो वो त्योरी चढ़ा कर जाना, ये महावीरा है, त्योरी चढ़ाना बोले तो अनजान मार देना, त्योरी चढ़ाने का मतलब अनजान मार देना, अनजान मार देना, तो ये अनजान मार कर चले जाता है। इसी तरीके से कुछ गदागर भी बैठे रहते हैं, गदागर बोलते हैं फ़कीर को, तो फ़कीर भी बैठे रहते हैं, कोई लंगड़ा रहता है, कोई लुंजा रहता है, लुंजा बोले तो लूला जिसका हाथ न रहे, किसी के पैर पर ज़ख्म होता है, यानी आम तौर पर दुनिया में आप देखे होंगे कि जो फ़कीर मांगते हैं तो आदमी के अंदर अपने ताल्लुक से रहम पैदा करने के लिए बाज़ वक़्त अपने जिस्म के उन अज़ा को का सहारा लेता है जिसको देखकर आदमी रहम आदमी के दिल में रहम आ जाए। मिसाल के तौर पर लंगड़ा है, अगर कोई टांग फैला के बता दिया तो अरे लंगड़ा है बेचारा, कमा के नहीं खा सकता, आदमी रहम से उसको कुछ दे देता है। इसी तरह से कोई लुंजा है, हाथ टूटा हुआ, उसके ऊपर पट्टी बांध लेता है, पट्टी बांध के वो लोगों को बता दे रहा था मैं कमा कर नहीं खा सकता हूँ, तो आदमी के दिल में रहम आ जाता, दे जाता, क्योंकि इंसान की एक फितरत होती है कि कोई भी किसी सेहतमंद आदमी को जल्दी नहीं देता। जब सेहतमंद आदमी को देगा नहीं तो लामहाला ऐसे चीज़ों का वो सहारा ले लेता है। तो अगर वाकई उसके अंदर ऐसी बात पाई जाती है तो उनका वो लेना सही है, लेकिन जब भी कोई गरीब या फ़कीर आपके पास मांगने आए तो आपको ये चीज़ पर भी ध्यान देना चाहिए कि वो हकीकी मोहताज है या नहीं, क्योंकि बहुत सारे लोग काम छोड़कर ऐसी हरकतें भी करते हैं ताकि लोगों के दिल में रहम पैदा हो और मेरे मुझको कुछ दे दे। तो ये तमाम तमाशे कहाँ हो रहे हैं, सड़क के किनारे हो रहे हैं। तो इन तमाशों को देखकर मुसन्निफ़ क्या करता है, अपने आप में परेशान होता है, क्योंकि 9 साल से देख रहा है, तो एक मुसन्निफ़ के अंदर एक दर्द वाला दिल है, देखता है कि कैसी कैसी परेशानियाँ हमको रोड में देखने मिलती है। उन चीज़ों को देखकर उन्होंने इस सबक में लिखने की कोशिश की है। तो आज हमारा सबक यहीं ख़त्म होता है। आप लोग किताब में अब अपने तौर पर तमाम बच्चे निगाह नीची कीजिए और उसको पढ़िए उस सबक को, और जो अल्फाज के माने आपको नहीं मालूम है उन अल्फाज को अंडरलाइन यानी खतकशीद कीजिए। जिस लफ्ज़ के भी आपको नहीं मालूम है उसको खतकशीद कर लीजिए।
आप लोग खत कशीद करे होंगे, आप कौन सा लफ्ज खत कशीद किए बोलिए जबीन। अल्फाज क्या बोले आप? त्योरी चढ़ाना, ठीक है। आप कौन सा टिक किए नजवा? मुतवातिर। बैठिए। आप कौन सा टिक किए कहकशा? हैयत जी। हैयत हैयत आप बोलिए इरफाना कौन सा लफ्ज ठीक किए? दो रवैया शीशम। दो रवैया बैठिए। अभी ये के बाद हम बताएंगे ये त्योरी चढ़ाना, इस लफ्ज के मुरादी माने हैं अनजान हो जाना या अनजान बनना, ठीक है। ये मुरादी माने हैं। अनजान बन जाना, इस पे एक जुमला कौन बच्ची बोल सकती है बोलिए? नजमा आप बोल सकते हैं, बोलिए एक जुमला। कोई मोहताज को देखकर त्योरी चढ़ा घर चले जाना बहुत बुरी बात है। समझे? किसी मोहताज को देखकर त्योरी चढ़ाकर चले जाना बुरी बात है। समझ में आ नहीं आ? तो हम उस जुमले को इस तरह लिखेंगे, मोहताज को देखकर त्योरी चढ़ाकर जाना बुरी बात है, ठीक है। ये जहन में रख लो कि कोई आदमी अगर ठहरे रहे मांगे तो उसको देखकर त्योरी चढ़ाकर नहीं जाना चाहिए। तो इस लफ्ज के माने तो आप लोगों को मालूम हो गया। चलिए अब नेक्स्ट दूसरा लफ्ज हम लेंगे, मुतवातिर। मुतवातिर के माने मुसलसल, ठीक है। मुतवातिर के माने मुसलसल, इस पे कोई जुमला बोल सकते हैं? चलिए सादी आप बोलिए। मैं फजर की नमाज मुतवातिर पढ़ती। बैठिए, शाबाश। मैं फजर की नमाज मुतवातिर पढ़ती। इसमें पढ़ने से अच्छा लफ्ज अदा करना होगा, ठीक है। यस सर। आइंदा से, क्योंकि नमाज अदा की जाती पढ़ी भी जाती है, हम आमतौर पर बोलते हैं ये सही है, लेकिन अदा करना उससे कहीं ज्यादा बेहतर है, ठीक है। तो इसमें मुतवातिर के माने क्या हो गया? मुसलसल, मतलब गैप नहीं आना, बीच में कहीं भी छूटना नहीं, ओके। उसके बाद बच्चों हैयत। अब रहा हमारा लफ्ज हैयत। हैयत के माने हालत। ये जो लफ्ज है हैयत का लफ्ज किसी इंसान के लिए इस्तेमाल नहीं होता, बल्कि गैर जानदार चीजों के लिए इस्तेमाल होता। मिसाल के तौर पर हमारे कमरे जमात की हैयत बहुत ही खूबसूरत है, ठीक है। जब आप क्लास में दाखिल होते हैं तो आप किसी भी मकान में दाखिल होते हैं या घर में, तो आपको सामने जो हैयत नज़र आती, जो शक्ल नज़र आती, वही उसकी हैयत होती है। तो हमारी क्लास की हैयत बहुत अच्छी है, ठीक है। और एक कोई बोल रहे थे संगलाख के माने, कौन पूछ रहे थे बोलिए? संगलाख के माने मालूम है आप लोगों को? हाँ, संगलाख कहते हैं पथरीली जमीन को। एक होता है मिट्टी, दूसरा पत्थर। तो जहाँ आप जाने में चुभन महसूस करें, मिट्टी में चलने से इंसान के पैर में चुभन नहीं होती है, अगर आप कहीं चुभन महसूस करें, क्योंकि वहाँ पत्थरे
पत्थर पाए जाते हैं, छोटे छोटे कंकर पाए जाते हैं, तो इस वास्ते उसको क्या बोलते हैं, संगलाक इलाका भी कहते हैं, संगलाक सड़क भी बोलते हैं। तो मुसन्निफ उसमें यही चीज़ बताने की कोशिश किए हैं कि सख्त खुरदुरा, एक होता है साफ, दूसरा क्या होता है खुरदुरा। जैसे बोर्ड है ये क्या है, साफ है, उसके बरखिलाफ इसको हम अगर हाथ लगाएंगे तो क्या है, खुरदुरा है। तो सड़क वहाँ कुछ वैसी ही खुरदुरी है जो संगलाक है, पथरेली है। हमारे घर के सामने की सड़क संगलाक है, ठीक है। और उसमें एक लफ्ज आया है दो रवैया, आप लोग इसके ऊपर तवज्जो, दो रवैया। दो रवैया, दो के माने दो, रवैया बोलते रास्ते, तो रास्ते के दोनों जानिब। यहाँ क्या लिए मुसन्निफ मुराद, क्योंकि सबक में यह बताया गया है कि यह है हमारी सड़क, इसके इस जानिब और इस जानिब, तो ये दोनों, एक झाड़, पहाड़, इमारतें, फ़कीर, ये तमाम सड़क के किनारे बैठे रहते हैं, सड़क पर तो नहीं रहते हैं, इस पर तो लोग क्या करते हैं, गाड़ियाँ चलाते हैं। तो इन दोनों जानिब को हम क्या बोलते हैं, दो रवैया। तो वहाँ सबक में यही मौजूद है कि दो रवैये शीशम के झाड़, तो मतलब ये कि सड़क के दोनों जानिब शीशम के झाड़ उदास खड़े हैं, ठीक है। ये बच्चों आप लोग तो तमाम खामोश खानी पढ़ चुके हैं, कर चुके हैं, अब मैं इसके ताल्लुक से कि आप ये सबक को समझे हैं या नहीं समझे हैं, चंद सवालात कर रहा हूँ। मुबीन आप ठहरिए, आपसे ये कि मुसन्निफ रोज़ाना कहाँ से कहाँ तक जा रहा था? मुसन्निफ रोज़ाना कचहरियों से लेकर ला कॉलेज तक जाता है। ठीक है, शाबाश, बैठिए। दूसरा सवाल सादिया आपसे है, आप ये बताइए कि गिद्धों के झुंड कहाँ पर पाए जाते हैं? दरख्त पर पाए जाते हैं। दरख्त पर पाए जाते हैं, ठीक है, बैठिए। सालिहा आप बताइए कि लोग किसको देखकर त्यूरी चढ़ाकर जा रहे हैं? लोग गदागिरों को देखकर त्यूरी चढ़ाए जाते हैं। नाहिद आप बोलिए कि मुसन्निफ रोजाना ला कॉलेज से कचहरी तक किस पर जा रहा है? कभी साइकिल पर, कभी पैदल। ठीक है, अब आप लोग अपने होमवर्क की तैयारी कीजिए, और तो किसी को कुछ पूछना नहीं है, ठीक है, किताब बंद कीजिए, कॉपी निकालिए। अभी हमने आपको अल्फाज के माने बताए हैं, ये तमाम अल्फाज को हमने आपको तख्ते स्याह पर बता भी दिया है, अब मैं इसमें से चार पांच अल्फाज आपको दे रहा हूँ, कल इसको जुमलों में इस्तेमाल करके लेना, और ये आपका होमवर्क होगा, घर का काम, ठीक है। घर का इन अल्फाज को जुमलों में इस्तेमाल कीजिए। इसमें आपको मैं दो वही पुराने अल्फाज जिसके माने आपको बता चुका हूँ फिर से दे रहा हूँ ताकि आप लोग अच्छी तरह समझ सकें, और तीन नए अल्फाज दे रहा हूँ। तो इन पांचों अल्फाज को आप लोग कल जुमलों में इस्तेमाल करके लाइए, आपका एक होमवर्क ये रहेगा, उसके बाद ये लिख लिए पूरे बच्चे, ठीक है। दूसरा होमवर्क ये रहेगा
سڑک کی حالت اپنے الفاظ میں بیان کیجیے. مصنف نے اس سڑک کی حالت بیان کی ہے کہ کھردرا ہے، رکھا پن ہے، اس طریقے سے. تو ان جملوں کو پڑھیے، پھر آپ اپنے الفاظ میں لکھ کر لانا ہے. لکھتے ٹائم آپ کتاب کا سہارا نہیں لیں گے، کتاب کو پڑھنا ہے، ایک نہیں کئی مرتبہ پڑھیے، لیکن لکھنے کے ٹائم آپ تمام کو سوچ کر ہی لکھنا ہے. ٹھیک ہے بچوں، آج ہم اپنا سبق ہی ختم کرتے ہیں. ٹھیک ہے، خدا حافظ. السلام علیکم بچوں. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیا آپ تمام خیریت سے ہیں؟ بیٹھیے. کل ہم دو فرلانگ لمبی سڑک پڑھ رہے تھے. کل کا ہمارا عنوان کیا تھا؟ دو فرلانگ لمبی سڑک. آپ لوگوں کو کل ایک ہوم ورک دیا گیا تھا، کیا آپ نے وہ تمام بچے ہوم ورک کر کے لائے ہیں؟ Yes, sir. نکالیے. پہلا ہوم ورک کا کوشچن کیا ہے؟ جملوں میں استعمال کرنے کے لیے چند الفاظ دیا گیا تھا. پہلا لفظ کیا ہے، کون بولتے ہیں؟ جبین آپ بولتے بولیے. دردناک، کتے کی دردناک آواز کسی کو اپنی طرف متوجہ نہیں کرتی. شاباش، بیٹھیے. دوسرا لفظ کون بولیں گے بولیے؟ آپ بولتے بولیے. نجمہ، آج عرفانہ کی صورت سے روکھاپن ظاہر ہو رہا ہے. ٹھیک ہے، بیٹھیے. تیسرا لفظ کون بولیں گے بولیے؟ بولیے آپ. عالیہ بیگم، میں فضا میں پرندوں کے جھنڈ دیکھتی رہتی ہوں. فضا میں پرندوں کے جھنڈ دیکھتی رہتی ہوں. ٹھیک ہے، بیٹھیے. چوتھا لفظ کون بولیں گے؟ بولیے عرفانہ. متواتر، میں متواتر اسکول اس لیے آتی ہوں کیونکہ میں اچھی تعلیم حاصل کر سکوں. شاباش، بولیے. اس کے بعد کا لفظ کون بولیں گے؟ سنگلاخ. ہاں بولیے. سنگلاخ علاقے میں بغیر چپل کے نہیں چلا جا سکتا. ٹھیک ہے. اس کے بعد دوسرا ہوم ورک کیا دیے تھے ہم آپ کو؟ سڑک کی حالت. کون اچھا لکھ کے لائے، کون لکھ کے لائے بولیے؟ تمام لکھے؟ یس سر. آپ بولیں گے. ناظمہ ذرا بولیے، پڑھ کے سنائیے. سڑک کی حالت کیسی تھی؟ نہ حسن ہے نہ چھاؤں، سخت کھردرے تنے اور ٹہنیوں پر گدھوں کے جھنڈ، سڑک صاف سیدھی اور سخت ہے. مصنف کہتے ہیں کہ متواتر 9 سال سے میں اس پر چل رہا ہوں، نہ اس میں کبھی کوئی گڑھا دیکھا ہے نہ شگاف، سخت پتھروں کو کوٹ کر یہ سڑک تیار کی گئی ہے اور اب اس پر کول تار بھی بچھی ہے، جس کے عجیب سی بو گرمیوں میں، جس کے نہیں اس کو جس کی، جس کی عجیب سی بو گرمیوں میں طبیعت کو پریشان کر دیتی ہے. بیٹھیے. اب ہم سبق کا جو باقی حصہ ہے اس کو پڑھیں گے. کتاب نکال لیا آپ لوگ؟ جی سر. چلیے آج کی ریڈنگ ہم شروع کرتے ہیں. نجمہ سے آپ پڑھو. آج سڑک پر سرخ حلوان بچھا ہے، آر پار جھنڈیاں لگی ہوئی ہیں، جا بجا پولیس کے سپاہی کھڑے ہیں، کسی بڑے آدمی کی آمد ہے. جب ہی تو اسکولوں کے چھوٹے چھوٹے لڑکے نیلی پگڑیاں باندھے سڑک پر دو رویہ قطاروں میں کھڑے ہیں، ان کے ہاتھوں میں چھوٹی چھوٹی جھنڈیاں ہیں، ان کے لبوں پر پپڑیاں جم گئی ہیں، ان کے چہرے دھوپ کی شدت سے تمتما اٹھے ہیں. اسی طرح کھڑے کھڑے وہ 1.5 گھنٹے سے بڑے آدمی کا انتظار کر رہے ہیں.
जब वो पहले पहल यहाँ सड़क पर खड़े हुए थे तो हंस हंस कर बातें कर रहे थे। अब सब चुप हैं। चंद लड़के एक दरख्त की छांव में बैठ गए थे। अब उस्ताद उन्हें कान पकड़ कर उठा रहे हैं। शफी की पगड़ी खुल गई थी। उस्ताद उसे घूर कर कह रहा है, ओ शफी पगड़ी ठीक कर। प्यारे लाल की शलवार इसके पाँव में अटक गई है और अजारबंद जूतियों तक लटक रहा है। तुम्हें कितनी बार समझाया है प्यारे लाल। बैठिए बैठिए, आप जब भी रीडिंग कीजिए इसके बाद से। मास्टर जी पानी कहाँ से लाऊं? ये भी तुमने अपने घर समझ रखा है? दो तीन मिनट और इंतजार करो, बस अभी छुट्टी हुआ चाहती है। दो मिनट, तीन मिनट, आधा घंटा। मास्टर जी पानी, मास्टर जी पानी, मास्टर जी बड़ी प्यास लगी है। लेकिन उस्ताद उस्ताद इस तरफ मुतवज्जे ही नहीं होते, वो इधर उधर दौड़ते फिरते रहे हैं। लड़कों होशियार हो जाओ, देखो झंडियाँ इस तरह हलाना। अबे तेरी झंडी कहाँ है? कतार से बाहर हो जा बदमाश, कहीं का सवारी आ रही है। मोटरसाइकिलों के फट-फट बैंड का शोर, पतली और छोटी झंडियाँ बेदली से हलती हुई, सूखे हुए गलों से उस मुर्दा नारे हैं नारे। बड़े आदमी सड़क से गुजर गया, लड़कों की जान में जान आ गई। अब वो उछल उछल कर झंडियाँ तोड़ रहे हैं, शोर मचा रहे हैं। बैठिए, समरी नाक पढ़ो उसके बाद से। खवांचे वालों की सदाएं, रवेठियां, गरम गरम चने, हलवा पूरी, नान कबाब। एक खवांचे वाला एक तेरे वाले बाबू से झगड़ रहा है, मगर आपने मेरा खवांचा लूट दिया, उलट दिया। मैं आपको नहीं जाने दूंगा, मेरा 3 रुपया का नुकसान हो गया। मैं गरीब आदमी हूँ, मेरा नुकसान पूरा कर दीजिए तो मैं जाने दूंगा। म्यूनिसपल्टी का पानी वाला छकड़ा आहिस्ता आहिस्ता सड़क पर से छिड़काव कर रहा है। छिड़के के आगे जितते हुए दो बैलों की गर्दनों पर जख्म पैदा हो गए हैं। छकड़े वाला सर्दी में ठटरता हुआ कोई गीत गाने की कोशिश कर रहा है। बैलों की आंखें देख रही है कि अभी सड़क का कितना हिस्सा बाकी है। सड़क के किनारे एक बूढ़ा गदागर मरा पड़ा है। इसके मैले दांत होठों के अंदर धंस गए हैं। इसकी खुली हुई बेनूर आंखें आसमान की तरफ तक रही है। बैठिए सालिया, आप इसके बाद रीडिंग कीजिए। खुदा के लिए मुझ गरीब पर तरस कर जाओ रे बाबा, कोई किसी पर तरस नहीं करता। सड़क खामोश और सुनसान है, ये सब कुछ देखती है सुनती है, मगर टस से मस नहीं होती। इंसान के दिल की तरह बेरहम, बेहिस और वहशी है। इंतहाई गैज़ व गज़ब की हालत में अक्सर मैं इसकी सतह पर चलते चलते पागल सा हो जाता हूँ। चाहता हूँ कि इसी दम कपड़े फाड़ कर सड़क पर नाचने लगूँ और चिल्ला चिल्ला कर कहूँ, मैं इंसान नहीं हूँ, मैं पागल हूँ, मुझे इंसानों से नफरत है, मुझे पागल खाने की ग़ुलामी बख्श दो। मैं इन सड़कों आज सड़क पर सुर्ख हलवान बिछा हुआ है, आर पार झंडियां लगी हुई हैं, जा बजा पुलिस के सिपाही खड़े हैं, किसी बड़े आदमी की आमद है। जभी तो स्कूलों के छोटे छोटे लड़के नीली पगड़ियां बांधे सड़क पर दो रवैया कतारों में खड़े हैं। इनके हाथों में छोटी छोटी झंडियां हैं, इनकी लबों पर पपड़ियाँ जम गई हैं, इनके चेहरे धूप की शिद्दत से तिमतिमा उठे हैं। इसी तरह खड़े खड़े वो 1.5 घंटे से बड़े आदमी का इंतज़ार कर रहे हैं। जब वो पहले पहल यहाँ सड़क पर खड़े हुए थे तो हंस हंस कर बातें कर रहे थे। अब सब चुप हैं। चंद लड़के एक दरख्त की छाँव में बैठ गए थे। अब उस्ताद उन्हें कान पकड़ कर उठा रहे हैं। शफी की पगड़ी खुल गई है। उस्ताद उसे घूर कर कह रहा है, वो शफी पगड़ी ठीक कर। प्यारे लाल की शलवार उसके पाँव में अटक गई है और इजारबंद जूतियों तक लटक रहा है। तुम्हें कितनी बार समझाया प्यारे लाल। मास्टर जी पानी कहाँ से लाऊं? ये भी तुमने अपना घर समझ रखा है? 2-3 मिनट और इंतज़ार करो, बस अभी छुट्टी हुआ चाहती है। 2 मिनट, 3 मिनट, आधा घंटा।
मास्टर जी पानी, मास्टर जी पानी। मास्टर जी बड़ी प्यास लगी है लेकिन उस्ताद अब उस तरफ तवज्जो नहीं होते और इधर उधर दौड़ते फिर रहे हैं। लड़को होशियार हो जाओ, देखो झंडियाँ इस तरह हलाना, अबे तेरी झंडी कहाँ है, कतार से बाहर हो जा। बदमाश कहेगा कि सवारी आ रही है। मोटरसाइकिलों की फटफट, बैंड का शोर, पतली और छोटी झंडियाँ बे दिली से हलती हुई, सूखे हुए गलों से पुजमुर्दा नारे। बड़ा आदमी सड़क से गुजर गया, लड़कों की जान में जान आ गई। अब वो उछल उछल कर झंडियाँ तोड़ रहे हैं, शोर मचा रहे हैं। खांचा वालों की सदाएं, रेवड़ियाँ, गरम गरम चने, हलवा पूरी, नान कबाब। एक खांचा वाला एक तरह वाले बाबू से झगड़ रहा है, मगर उसने मेरा खांचा उलट दिया है, मैं आपको नहीं जाने दूंगा, मेरा 3 रुपये का नुकसान हो गया, मैं गरीब आदमी हूँ, मेरा नुकसान पूरा कर दीजिए तो मैं जाने दूंगा। म्यूनिसपलिटी का पानी वाला छकड़ा आहिस्ता आहिस्ता सड़क पर छिड़काव कर रहा है। छकड़े के आगे जते हुए 2 बैलों की गर्दनों पर जख्म पैदा हो गए हैं। छकड़े वाला सर्दी में ठठरता हुआ कोई गीत गाने की कोशिश कर रहा है। बैलों की आंखें देख रही हैं कि अभी सड़क का कितना हिस्सा बाकी है। सड़क के किनारे एक बूढ़ा गदागर मड़ा पड़ा है, उसके मैले दांत होठों के अंदर धस गए हैं। उसकी खुली हुई बेनूर आंखें आसमान की तरफ तक रही हैं। खुदा के लिए मुझ गरीब पर तरस करो, कर जाओ रे बाबा, कोई किसी पर तरस नहीं करता। सड़क खामोश और सुनसान है, ये सब कुछ देखती है सुनती है मगर टस से मस नहीं होती। इंसान के दिल की तरह बेरहम, बेहिस और वहशी है। इंतहाई गैज़ो गज़ब की हालत में अक्सर मैं उसकी सतह पर चलते चलते पागल सा हो जाता हूँ। चाहता हूँ कि उसी दम कपड़े फाड़कर सड़क पर नाचने लगूँ और चिल्ला चिल्ला कर कहूँ, मैं इंसान नहीं हूँ, मैं पागल हूँ, मुझे इंसानों से नफरत है, मुझे पागल खाने की गुलामी बख्श दो, मैं इन सड़कों की आज़ादी नहीं चाहता। सड़क खामोश है और सुनसान, बुलंद टहनियों पर गिद बैठे ऊँग रहे हैं, ये 2 फरलांग लंबी सड़क। तो कल आपने ये पढ़ा था कि सड़क की हालत कैसी थी, उसके ऊपर बयान किया गया था, लेकिन आज मुसन्निफ ये कह रहे हैं कि सड़क में जो मुख्तलिफ तमाशे होते हैं उसमें से एक तमाशा ये है कि आज एक बड़े आदमी की आमद का इंतज़ार है। आप लोग जानते होंगे कि एक बड़ा आदमी जब सड़क पर गुज़रता है तो उस वक्त उसके लिए कुछ इंतज़ाम होते हैं। इंतज़ाम का मतलब पुलिस वाले ठहरते हैं, लोग उसके इस्तकबाल के लिए ठहरते हैं। तो आज इस बड़े आदमी के इंतज़ार के लिए स्कूल के बच्चों को लाया गया था। स्कूल के बच्चे किनारे ठहरे हुए थे। शुरू में तो बच्चे जाकर बहुत खुशी खुशी ठहरे थे, लेकिन जूँ ही वक्त गुज़रता गया तो बच्चों की प्यास की शिद्दत बढ़ती गई। तो उन बच्चों में से एक उठा और बोला कि मुझे पानी चाहिए। मास्टर ने उन्हें लाकर बिठा दिया कि ये घर नहीं है, पानी तो आपको आपके घर में मिलेगा, लेकिन यहाँ आप खामोशी से बैठे रहिए। बच्चा बैठ गया आहिस्ता आहिस्ता। कुछ बच्चे फिर जाकर एक झाड़ के नीचे छांव में बैठ गए, क्योंकि दिन का वक्त था, धूप की शिद्दत थी, सबके चेहरे टिमटिमा उठे थे। टिमटिमा उठने का मतलब परेशान हो चुके थे, किसकी वजह से, प्यास की शिद्दत की वजह से। जब वो लोग बैठे तो फिर उठाकर लाकर मास्टर जी ने उन्हें सड़क के किनारे लाके बिठा दिया। इतने में बैंड की आवाज़ आई और फटफट बोले तो कोई भी बड़ा आदमी जाता है तो उससे पहले एक गाड़ी जाती है जो ऐलान करते हुए कि अब आ रहे हैं। तो इसकी आवाज़ सुनते ही फिर मास्टर जी तमाम बच्चों को लाकर ठहरा दिए। तमाम बच्चों के हाथों में क्या थे, झंडियाँ थी, ठीक है। तो इन झंडियों को वो आदमी जो ही फिर गुजर गया, तमाम बच्चों ने झंडियाँ बताई। फिर जाते ही आदमी के वो तमाम बच्चे झंडियाँ अपने पैरों तले तोड़कर फेंक दिए। फेंकने के बाद तमाम बच्चे अपनी अपनी स्कूलों की तरफ, घरों की तरफ रवाना हो गए। तो ये एक हालत है जिसको मुसन्निफ बयान कर रहा। फिर दूसरी हालत ये बयान कर रहा कि एक गदागर आदमी जो आज सड़क के किनारे मर गया है, उसकी आंखें, क्योंकि आदमी मरने उसकी आंखें खुल जाती है, तो उसकी आंखें आसमान को तक रही कि कोई मुझ पर तरस करे। इससे पहले उसकी हालत क्या थी कि वो बैठा था, लोगों को भीख मांग रहा था, लेकिन आज मर गया है तो मरने की वजह से उसकी आंखें खुली है, कोई उसके ऊपर तरस नहीं खा रहा है। तो इन तमाम हालात को देखकर मुसन्निफ अफसाना निगार क्रिश्चन चंदर ये कहते हैं कि मेरा दिल चाहता है कि मैं पागल सा हो रहा हूँ। इन तमाम हालात को देखकर क्या हो रहा हूँ,
मैं पागल सा रहा हूँ, इसलिए मेरा दिल चाह रहा है कि मैं कपड़े खोलकर नाचूं और कहूं कि ये कैसी हालत है, ये कैसी दुनिया है कि कोई किसी के ऊपर तरस नहीं खाता। और सड़क क्या है? बेहिस है। बेहिस का मतलब ये है कि सड़क को इन चीज़ों का एहसास नहीं है, मगर एहसास तो इंसान के अंदर होना चाहिए, तो इंसान भी उसके ऊपर एहसास नहीं कर रहा। इन चीज़ों को वो कितने सालों से देख रहा है? मुसलसल 9 सालों से देख रहा है। तो इन हालों को देख कर वो आखिर में क्या चाहता है कि मैं पागल सा हो रहा हूँ, मुझे बख्श दो, सड़क की गुलामी बख्श दो कि मैं अब सड़क पर गुजारना नहीं चाहता, क्योंकि देख देख कर मैं परेशान हो रहा हूँ। ठीक है, बात समझ में आ गई? तमाम बच्चे अपनी किताब को पढ़िए और जो अल्फाज के माने आपको नहीं आते हों उसको खत कशीद कीजिए। आप लोग खत कशीद कर चुके हैं बच्चों? यस सर। नजमा, आपने कौन सा लफ्ज खत कशीद किया है बोलिए? हलवान। हलवान, ठीक है, बैठिए। हलवान के हलवान क्या है? बिछा हुआ है। तो बड़े आदमी जब जाते हैं तो रास्ते में क्या क्या बिछा, आप शादी खानों में जाते हैं तो नीचे क्या बिछा हुआ होता है? कालीन बिछा हुआ था। तो हलवान के माने क्या है? कालीन। क्या माने उसके? कालीन। इस पर कोई एक जुमला बोल सकते हैं? कोई बच्चा बोल सकते हैं? बोलिए बोलिए। जब किसी के घर में कोई दावत होती है तो लोग अपने अपने घर में अच्छी अच्छी कालीन हलवान बिछा कर रखते हैं। दावत के वक्त लोग अपने लोग दावत के वक्त लिखना है ना? बोलिए, दावत के वक्त लोग अपने घर में अच्छी खाली हलवान बिछा कर रखते हैं। अपने घर में हलवान बिछा कर रखते हैं। ठीक है, तो ये हलवान के माने क्या हो गया? कालीन हो गया। शाबाश बेटी, ठीक है। दूसरा लफ्ज बोलिए, कौन बोलेंगे? बोलिए, किसको चाहिए, किस लफ्ज के माने बोलो? शिद्दत। शिद्दत, शिद्दत के माने क्या है? सख्त। सख्त या सख्ती जो बोलते हैं, इस पर कोई जुमला बोल सकते हैं? बोलिए, आप बोलेंगे नहीं, कौन बोलेंगे? बोलिए। अगर हम घर से धूप के वक्त निकलेंगे तो हमारे चेहरे धूप की शिद्दत से तमतमा उठेंगे। शाबाश, बहुत अच्छा जुमला कहा आपने कि जब हम धूप के वक्त घर से बाहर निकलते हैं तो हमारे चेहरे धूप की शिद्दत की वजह से टिमटिमा उठते हैं। तो हम इसको जुमलों को छोटा कर देंगे, धूप की शिद्दत से हमारे चेहरे टिमटिमा उठेंगे। चेहरे आवाज से बोलो, टिमटिमा उठेंगे। टिमटिमा उठेंगे, उठते हैं। ठीक है, चलिए। और कोई लफ्ज है आप लोगों को माने, जिसके माने नहीं मालूम है, कौन बोलेंगे? बोलिए, और कोई लफ्ज चाहिए आप लोगों को? गैज़ो गज़ब। गैज़ो गज़ब, ठीक है। गैज़ो गज़ब। गैज़ो गज़ब, गैज़ो गज़ब के माने सख्त गुस्सा आना,
سخت غصے کی حالت میں آنا. ٹھیک ہے, آپ بولیے اس کے اوپر, کوئی بول سکتے اس کے اوپر ایک جملہ؟ سوچئے, سخت غصہ آنا, کون بولیں گے؟ بولو. جب آدمی کو غیظ و غضب آتا ہے تو آدمی بہت پریشان اور چڑچڑا ہو جاتا ہے. اب جب انسان غیظ و غضب کی حالت میں ہوتا ہے تو آپے سے باہر ہو جاتا ہے, ایسا بولیے. جب انسان بیٹھو, جب انسان غیظ غضب کی حالت میں ہوتا ہے تو وہ آپ سے باہر ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے, تو یہاں اس کے مطلب سخت غصے میں جب ہوتا ہے تو آدمی دیکھتے ہوں گے کہ جب آدمی بولنا ایک چاہتا ہے لیکن بول دیتا ہے دوسرا, اس کو کچھ بھی سمجھ میں نہیں آتا, اس حالت کو ہم کیا بولتے ہیں؟ غیظ و غضب. ٹھیک ہے, تو آپ لوگ تمام اس سبق کو پڑھ چکے ہیں اور آج ہمارا یہ سبق مکمل ہو چکا ہے. تو اب یہ بولیے کہ اس کے تعلق سے ہم آپ سے چند سوالات کر رہے ہیں, آپ کو ان سوالات کا جواب دینا ہے. سب سے پہلا سوال ہم کرتے ہیں, کون بولیں گے کہ آج سڑک پر کیا بچھی ہوئی ہے؟ کون بولیں گے؟ سالی آپ بولتے ہیں, بولیے. آج سڑک پر سرخ حلوان بچھی ہوئی ہے. بیٹھیے. سرخ یہ حلوان کس کے لیے بچھایا گیا تھا؟ کون بولیں گے سوال کا جواب؟ بولیے. یہ حلوان بڑے آدمی کی آمد کے لیے بچھایا گیا تھا. شاباش, بیٹھیے. سڑک پر کس کی لاش پڑی ہوئی تھی؟ کون بولیں گے؟ بولیے. سڑک پر کتے کی لاش پڑی ہوئی تھی. کتے کی تھی, غلط جواب ہے. بیٹھیے. ہاں, سڑک پر گداگر کی لاش پڑی ہوئی تھی. سڑک پر گداگر کی لاش پڑی ہوئی تھی, کیونکہ ابھی وہی بولا نا کہ اس کی لاش کس کو تک رہی تھی, بول رہا تھا آسمان کی طرف تک رہا تھا. مصنف کی حالت کیا ہو رہی تھی؟ مصنف تمام حالت کو دیکھ کر کیا ہو رہا تھا؟ مصنف کیا محسوس کر رہا تھا؟ پاگل سا ہو رہا تھا. مصنف پاگل سا ہو رہا تھا اور چاہتا کیا تھا؟ اسے پاگل خانے میں مجھے بند کر دو اور مجھے سڑک کی آزادی بخش. اور بولیے کہ مصنف نے اپنے آپ کو ان حالات میں دیکھ کر کیا محسوس کیا؟ یہ سوال آپ کو تھوڑا سا میں الگ ٹائپ سے کر رہا ہوں. جب بولیے مصنف کی حالت کیا ہوئی اس پورے سڑک کی حالت کو دیکھ کر؟ بولو. مصنف کی حالت پاگل سی ہوئی تھی سب حالت دیکھ کر. تو اس کا جی کیا چاہ رہا تھا؟ اسے پاگل خانے کی غلامی بخش دو اور سڑک سے آزادی. اور آپ لوگ اصل بات نہیں بول رہے ہیں, بولیے. اس کا جی چاہ رہا تھا کہ کپڑے پھاڑ کر سڑک پر ناچنے لگوں اور چلا چلا کر کہوں میں انسان نہیں ہوں, میں پاگل ہوں, مجھے انسانوں سے نفرت ہے, مجھے پاگل خانے کی غلامی بخش دو. بات سمجھ میں آئی؟ یہ آپ کا سبق اس طرح سے مکمل ہوا. تو مصنف یہ تمام چیزوں کو انہوں نے سڑک پر دیکھ کر آخر میں مصنف کی حالت یہ ہو گئی کہ میں پاگل سا ہو رہا ہوں, مجھے اب اس سڑک پر چلنا نہیں ہے, جی چاہتا ہے کہ میں کپڑے پھاڑ کر ناچوں. تو یہ اس کی سڑک ہے جس پر مصنف کتنے سالوں سے گزر رہا تھا؟ متواتر نو سال سے. جب دیکھنے کے بعد اس کی حالت یہ ہو گئی تو مطلب یہ پتہ یہ چلا ہم کو کہ سڑک پر بے شمار تماشے ہوتے ہیں, ان تماشوں کا دار و مدار انسان کے حصے ہے, کہ انسان اتنا بے حص ہو گیا ہے کہ کسی حالت پر بھی ترس نہیں کھاتا. ضرورت اس بات کی ہے کہ ہر انسان کے اندر انسانیت لوٹ آئے, جبھی بھی کوئی ایسی حالت دیکھے جس پر رحم کے قابل ہو تو انسان کو وہاں رحم کرنا چاہیے. لیکن اس کے برخلاف مصنف نے پورے سبق میں یہ بتانے کی کوشش کی کہ آدمی بے حس ہے, کوئی کسی کے اوپر رحم نہیں کھاتا, فقیر کو دیکھ کر بھی اپنا تیوری چڑھا کر گزر جاتا ہے.
ठीक है yes. ये आपका हमारा सबक हो गया, अब निकालिए होमवर्क लिख लीजिए। मंसूबे काम पेज नंबर 58, पेज नंबर 58 क्या है इसमें? मंसूबे काम में आपके इलाकों की सड़क पर होने वाली गैर मामूली और अहम वाकयात की खबरों को जमा कीजिए और दीवारी रिसाले पर छिपाइए। एक होमवर्क तो आप लोगों का ये हुआ मंसूबे काम का। दूसरा ये है कि आपकी किताब में जो मुख्तसर जवाबी सवालात है, कौन से उसको पूरे लिख कर लाना है। किताब का पेज नंबर 55 निकालिए। यस सर। निकालिए। यस सर। मुख्तसर जवाबी में पहला क्वेश्चन क्या है, नजमा पढ़ो। बेकारी और गदागरी में क्या कोई ताल्लुक है? अगर है तो क्या है? अपने तौर पर सोचना, इस सवाल का जवाब लिखकर लेके आना। दूसरा सवाल पढ़ो जबीर। हादसे में मरने वाले कुत्ते की दर्दनाक आवाज किसी को अपनी तरफ क्यों मुतवज्जे नहीं कर सकते? ठीक है, तीसरा क्वेश्चन आप पढ़ो मुबीन। इस अफसाने में नौजवानों की किन आदतों पर तंज किया गया है? तंज किया गया है। बैठिए। क्वेश्चन नंबर 5 पेज पलटाइए 56 में ऊपर जो क्वेश्चन नंबर 5 है उसको पढ़ो। समरी 5 को पढ़ो। अफसाना निगार क्यों पागल सा हो जाता है? इन पांचों चारों सवालात के जवाब कल आप लोग होमवर्क में कर लाइए। ये तो आपको 3 दिन के बाद बताना है, लेकिन ये कल ही करके बताना है। ठीक है, खुदा हाफिज़। जज़ाकल्लाह शुक्रिया सर।